गली से निकल लो। अबे ओ मीठे, हिजड़े मर्द से कभी पंगा नहीं लिया करते। जा मीठे जा, पहले मर्द बन के दिखा। ये डीजे विक्रांत की आवाज है। Everybody in the place. कलयुग में किसी की नहीं है कंपटीशन करने की औकात, क्योंकि तुम्हारे सामने खड़ा है डीजे विक्रांत। डीजे विक्रांत, डीजे विक्रांत, डीजे विक्रांत, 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 डीजे विक्रांत। ये डीजे विक्रांत की आवाज है और हमारे सामने अभी तुम बच्चे हो। Everybody in the place. औकात ना है हमसे लड़े के। जा जा पतली गली से निकल लो। हिजड़ा कहीं का मर्द से पंगा ले ले। अरे भाई हमारे सामने तू बच्चा हो और बच्चा कबो बाप से पंगा ना लेला, बुझलो? डीजे विक्रांत, डीजे विक्रांत, डीजे विक्रांत, डीजे विक्रांत।